हे एवरीवन, आज हम जा रहे हैं कपिंग कराने। मेरे हस्बैंड के पैर में विस्कोरियस वेन हो रखी है। सूरज, अपना पैर दिखाओ पहले लोगों को। ये इनके पैरों में देखो, ये सारा हो रखा है, इस साइड भी है, और यहाँ की नस जो है ये थोड़ी नीली नीली हो रखी है। तो ब्लॉकेज है ब्लड में, और इसको मेरी एक फ्रेंड ने रेकमेंड किया है कि हमें कपिंग करानी चाहिए। तो आज मैं इनको लेके जा रही हूँ कपिंग थेरेपी के लिए। Last time, who do it on you? I thought, okay, oh, your leg, right? My leg. Yeah, the kneecap or ankle? From here first. Yeah. Then we see if you know, clear this one. Okay. It's the vein, the viscous vein. You are not injured, huh? No. This one must take how many treatments to get the all the dirty blood out? This one control the eating. Important. You are vegetarian? Yeah, for now, yes, yes. Yeah. Nut less. We don't eat nuts. Then what do you eat? We eat vegetable. Okay, I eat vegetable more. Vegetable this more. One, last time, like eat nut. Last time? Second, didn't get you? नट्स मतलब बादाम, काजू, किशमिश वगैरह खाते हो? नहीं ना, हम तो इतना कहाँ खाते हो। Not that much, not that much. Yeah. इसी और टिक लगे थे। इसको लगे जी बन तो फिर आ गया। हाँ, 5 minutes. Not so pain, huh? Not that so pain, huh? So now you is an ankle or where? Below on this one. तुम्हें कपिंग करानी है ना सूरज? Yeah. ना। I want to take out the blood. You want to take out the blood? Like last time lah. Make out the fingers. Yeah. So guys, he is the doctor. ये doctor है. Into pain. Not pain. But sometimes itchy, little bit itchy. Itchy, yeah. Yeah. Itchy means the blood cold wet inside. That spot gets sometimes, whatever the green one, that one gets itchy. So the blood is not flowing well, I think. No, acidic inside. Oh, it's acidic. That's why you all never eat nuts. Okay, doctor ke hisab se, अगर आप nuts खाते हैं, nuts मतलब कोई भी बादाम, काजू, किशमिश वगैरह खाते हैं ज़्यादा, तो हाँ, ड्राई फ्रूट्स अगर आप खाते हैं तो आपके ब्लड में जो है वो एसिड बन जाता है। ये चाइनीज डॉक्टर के हिसाब से कहना है। तो देखते हैं पूरा प्रोसीजर कराने के बाद। यू नेवर ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक? हां, कोल्ड ड्रिंक नेवर टेक। दाल लेट ईट योर दाल। दाल, यस, स्टॉप दाल। देन व्हाट टू ईट? Can I less than not temporary do eat first? Actually, we don't eat so much dal. It's like more to vegetables. Vegetables. Yeah, more to vegetables. Dal once in a while. I mean, like maybe 1 week, two times or three times. Not sometimes. Like, not this time. Not like. Soybean. Soybean we never take. No. Never. We sometimes eat like cashew nut, almonds. I mean, this time less than. Okay. Okay. So the dry fruits must eat less. It's just less. Less. Okay. Your blood become like. Not so like the because less exercise. Our country is very surround wall. Yeah, it's hot, wet, hot, wet. So make your hot blood become like jaw. Okay, तो ये actually doctor जी क्या बोल रहे हैं कि हमारा जो सिंगापुर है ये सी से घिरा हुआ है चारों तरफ से और moist है यहाँ का मौसम, तो इस वजह से अगर हम नट ज्यादा खाते हैं तो ब्लड को जो है वो थिक कर देता है ना, राइट सर? इफ वी ईट नट्स इट विल द ब्लड विल बिकम थिकर, राइट? नो, से थिकर पुटी ना, यू शुड एक्सरसाइज, लेस एक्सरसाइज, द पुटी विल कन्वर्ट टू एसिड। ओके ओके, प्रॉब्लम यू कैन नॉट, एट लीस्ट यू चेंज
यू रिप्लेस द ब्लड. हाँ ओके ओके. सो डॉक्टर के हिसाब से क्या कहना है कि अगर आप प्रोटीन खाते हैं हमारे यहाँ सिंगापुर के मौसम के हिसाब से. हाँ यहाँ का मौसम बड़ा वेट टाइप का है, मतलब रेनी सीजन है ना यहाँ का रेन फॉरेस्ट वेदर है यहाँ का. हाँ तो वो कहते हैं कि अगर आप प्रोटीन खाते हैं तो वो अगर डाइजेस्ट नहीं होता तो वो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है. अगर एक्सरसाइज नहीं करेंगे ज्यादा तो वो एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा और इस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है. How are you? 44. Above 40, yeah, you don't do so much exercise. Heavy exercise. They make your muscle, tendon. So you do stretching. Stretching, yeah. Walking okay? Walking okay. Okay. I see here. No, the sugar is okay. The rest, everything is okay. Yeah, only this one, blood, you cannot check. I don't know what's the problem. I don't know what is the problem. Always my blood goes there and cannot come up. Last time, do you play any game? No. In childhood time, I used to play sport, everything. Oh. Running, playing, everything was there, yeah. Okay. Sometimes childhood last time, you injured the leg, you never solved it. So come to certain age, blood circulation stop there. Slow down, problem coming. His work was standing job. So he spent long hours. Yeah. Also, so that's why. See? Yeah. I know this one pain. You know why? You said injured one, no? Last time injured one, okay? Yeah. Oh. This one I give the medicine. Okay. Inside one. Okay. So now you no need to do cupping. After no cupping. After you see, I do. Okay. I let the man go inside. Okay. You have no blood ready. जमा हो रहा है ना, दर्द तो मेरा अंदर ही है, दर्द नहीं होता है. दर्द नहीं होता लेकिन वो प्रेस कर रहा है तो दर्द हो रहा है ना वहाँ पे. हाँ तब तो दर्द होगा ना भाई. हाँ तो वो उस मालूम नहीं यार, डॉक्टर का डॉक्टर ही जाना. करना तो जो करते हैं उनको, मैंने पाँव दे दिया अभी, पाँव दे दिया, जो करना है कर लो. कुछ बोलना है लोगों को? इसके बारे में कुछ नहीं बोलना, मैं दूसरा कुछ बोलना था तुमको. सो मेरे हस्बैंड ने तो पूरी तरह से डॉक्टर को समर्पित कर दिया अपने आप को, जो करना है कर लो भाई. या द आयुर्वेदा, या या दे डू आयुर्वेदा ट्रीटमेंट्स एंड ऑल दैट. लाइक व्हाट इज दिस? दिस इज द ओ भाई साहब. इनके तो अब पूरा ये पता नहीं क्या थोड़ा वो थोड़ा ले रखा है. कुछ चुबाने जा रहे हैं देखो. आते हो यो कैन गेट द टिश्यू फॉर मी आउटसाइड. ओके तुम्हें नहीं कहा ना, तुमने डॉक्टर को दे दिया अपने आप को, तो करने दो ना, निकालने दो खून वगैरह, क्या करना है. सो दिस वन इज गोइंग टू सक ऑल द एसिड एसिड फ्रॉम द ब्लड. यस. सो द हाउ यू विल नो दैट दिस वन गॉट एसिड? इट विल बबल अप अ लॉट, इज इट? इन डॉक्टर के कहने का मतलब है कि अगर खून के अंदर बबल बहुत ज्यादा निकलेगा तो आपका खून बहुत ज्यादा एसिडिक है. हां हां सी
सो ये मसाज कर रहे हैं ताकि जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ जाए. आज पतिदेव का टॉर्चर वाला दिन है. गुरु सच में अच्छा लग रहा है कि दर्द से बचने के लिए बोल रहे हो? मुझे लगा दर्द हो रहा है इसलिए भैया जल्दी से यहाँ से भागना है. All this blood come out. This one is a heart attack. You know, no, the heart. Three get block. Three blocking. Our body me वापस. नहीं मतलब ये treatment तुम्हें अच्छा लगा? ये treatment पता है मैं कितने का पड़ा? $120. कितना हुआ सूरज? इंडिया का? 6,000 का ये treatment था आज, जो इन्होंने करवाया है. और I hope कि इन्हें कुछ फायदा हो उसे. क्योंकि काफ़ी मोटी रकम लगी है इसमें. अगर ये ठीक हो जाए तो बहुत अच्छी बात है. ये तो अगले हफ्ते फिर बुलाया है इनको. अभी हम जा रहे हैं खाना खाने.